हरे भरे जंगल में रहते थे दो प्यारे बंदर भाई, चीकू और मीकू। दोनों साथ खेलते, खाते और खूब मस्ती करते। वो लताओं से झूलते, एक पेड़ से दूसरे पेड़ तक कूदते, मानो जंगल उनका खेल का मैदान हो। और जब उन्हें केले मिलते, तो दोनों साथ बैठकर खाते, हंसते, खिलखिलाते, जैसे पूरी दुनिया उनकी हो। एक दिन उन्हें दिखा एक बड़ा चमकता हुआ सुनहरा केला, जंगल के सबसे ऊंचे पेड़ पर लटकता हुआ। चीकू फुर्ती से पेड़ पर चढ़ने लगा। मीकू नीचे खड़ा उसे देख रहा था, उत्साहित और खुश। चीकू ने केला पकड़ लिया। वो बहुत खुश था। ये अब तक का सबसे बड़ा केला था। लेकिन तभी उसने नीचे देखा। मीकू शांत खड़ा था, भूखा मगर मुस्कुराता हुआ। चीकू रुक गया। उसने केला देखा, फिर उसे दो हिस्सों में बांट दिया, एक बड़ा, एक छोटा। चीकू ने बिना कुछ कहे बड़ा हिस्सा मीकू को दे दिया। मीकू की आंखों में चमक आ गई। उसने चीकू को प्यार से गले लगा लिया। फिर दोनों साथ बैठकर केला खाने लगे, जैसे मिठास अब दो हिस्सों में नहीं बल्कि प्यार में बांट गई हो। उस रात वो दोनों एक पेड़ की शाखा पर संतोष भरे दिल और भरे पेट के साथ सो गए। जंगल ने धीरे से फुसफुसाया, असल खजाना दयालुता में होता है।